Good morning, class 3rd. How are you all, students? Hope you all are fine. Today we will be doing chapter 19 of EVS. The name of the chapter is Our Friends Animal. So students, आज हम EVS का chapter 19 करेंगे जिसका नाम है Our Friends Animal. Okay? ये स्टोरी है बच्चों, अलग अलग डिफरेंट स्टोरीज़ हैं, एनिमल्स जानवरों के बारे में है और मैं इसे रीड करूँगी, आप भी इसे रीड करेंगे और अच्छे से ध्यान से वीडियो को सुनेंगे और समझेंगे। स्टार्ट करते हैं। द चिल्ड्रन इन द क्लास वर स्टार्टल्ड ऑन हियरिंग द साउंड टक। सो बच्चों, स्टोरी का ये जो पार्ट है ये स्टार्ट हो रहा है एक क्लासरूम से, जिसमें बच्चे बैठे होते हैं और एकदम से एक साउंड उन्हें सुनाई देती है और वो चौंक जाते हैं। ठीक है, सो स्टार्टल्ड मतलब चौंकना, हियरिंग मतलब सुनना, साउंड मतलब आवाज़। सो बच्चे क्लासरूम में बैठे होते हैं और एकदम से चौंक जाते हैं एक आवाज़ सुन के। क्या थी वो? टक। ओके, द साउंड केम फ्रॉम द सीलिंग फैन। और साउंड कहाँ से आती है टक की? सीलिंग फैन से। क्लासरूम में जो फैन लगा होता है ना ऊपर सीलिंग में, उसे हम सीलिंग फैन कहते हैं। कल्याणी शाउटेड, लुक लुक अ बर्ड इज हर्ट। सो कल्याणी एक बच्ची होती है, वो चिल्लाती है, शाउटेड मतलब चिल्लाना, कि देखो देखो एक बर्ड को चोट लग गई। पीटर गॉट अप एट वंस एंड पिक्ड अप द बर्ड। पीटर एकदम से अपनी जगह से उठता है और बर्ड को उठा लेता है। इट वॉज इन पेन। बर्ड को बहुत ज़्यादा पेन, दर्द हो रहा होता है। नवजोत एंड अली क्विकली ब्रॉट वाटर इन अ बोल। सो नवजोत और अली दो बच्चे होते हैं, वो जल्दी से जाकर एक बोल मतलब कटोरे में पानी लेकर आते हैं। पीटर लविंगली पैटेड द बर्ड। अब जिस बच्चे ने, पीटर ने उसे उठाया होता है, वो प्यार से बर्ड को पैट करता है। पैट मतलब थपकी देता है। दे हेल्ड द बोल टू द बर्ड्स बीक। अब जो बच्चे पानी लेके आते हैं वो बर्ड के बीक मतलब चोंच तक उस बोल को लेकर जाते हैं। इट ड्रैंक अ लिटिल वाटर एंड स्लोली स्टार्टेड फ्लैपिंग इट्स विंग्स। तो जैसे ही पानी का कटोरा चिड़िया के पास, मुंह के पास लेकर जाते हैं, वैसे ही चिड़िया थोड़ा पानी पीती है और धीरे धीरे अपने विंग्स को, पंखों को फ्लैपिंग मतलब फड़फड़ाने लगती है। नवजोत टोल्ड ऑल द चिल्ड्रन टू मूव बैक। नवजोत ये देखता है और सब बच्चों को कहता है कि थोड़ा पीछे हो जाओ। दे नोटिस्ड दैट द बर्ड वॉज ट्राइंग टू फ्लाई। बच्चे नोटिस कर लेते हैं कि बर्ड उड़ने की कोशिश कर रही है। इन अ वाइल द बर्ड फ्लू अवे। थोड़े देखते ही देखते बर्ड उड़ जाती है। ठीक है, सो देखो बच्चों, इसके नीचे जो पिक्चर है इसमें आपको दिख रहा होगा कुछ बच्चे हैं और बर्ड को देख रहे हैं। ठीक, आगे देखते हैं। नेक्स्ट डे द चिल्ड्रन सॉ अ बर्ड सर्कलिंग अबव देम इन देयर क्लासरूम। अगले दिन क्लासरूम में फिर एक बर्ड बच्चों के ऊपर ऐसे सर्कल में घूम रही होती है। द चिल्ड्रन ट्राइड टू फाइंड आउट वेदर इट वॉज द सेम बर्ड दैट वॉज हर्ट द प्रीवियस डे। सो सारे बच्चे बर्ड को देखते हैं और ट्राइड मतलब कोशिश करते हैं पता लगाने की कि ये वही बर्ड तो नहीं है जिसे कल चोट लगी थी। दे क्विकली स्विच्ड ऑफ द फैन एंड स्टार्टेड टू क्लैप। बच्चे जल्दी से स्विच ऑफ कर देते हैं, फैन को बंद कर देते हैं और सबके सब साथ में क्लैप करने लगते हैं। ओके, सो ये थी आपका एक पार्ट स्टोरी का। इसके नीचे बच्चों आपको एक्सरसाइज दी है जो हम कर लेते हैं। पुट द सेंटेंसेज इन द करेक्ट ऑर्डर। आपको 5 सेंटेंसेज दिए हैं जिनको हमें ऑर्डर पे लगाना है। मैं इन 5 सेंटेंसेज को पहले रीड आउट करती हूँ, फिर ऑर्डर पे लगाते हैं। पीटर लविंगली पैटेड द बर्ड। द चिल्ड्रन सॉ अ बर्ड सर्कलिंग इन देयर क्लासरूम। नवजोत एंड अली क्विकली ब्रॉट वाटर इन अ बोल। द बर्ड फ्लू अवे। द बर्ड हर्ट इटसेल्फ विद द फैन। सो इनमें से सबसे पहला नंबर का कौन सा था बच्चों? द बर्ड हर्ट इटसेल्फ विद द फैन। ये आपका नंबर 1 है। नंबर 2 क्या है बच्चों? पीटर लविंगली पैटेड द बर्ड। ये आपका नंबर 2 है। नंबर 3 क्या है कि नवजोत और अली फटाफट से जाते हैं और बोल में पानी भर कर लाते हैं। देन आपका क्या है? द बर्ड फ्लू अवे। बर्ड थोड़ा पंख फड़फड़ाने लगती है और उड़ जाती है। और अगले ही दिन फिर एक बर्ड बच्चों के साथ क्लासरूम में होती है। सर्कलिंग मतलब उनके ऊपर ऐसे सर्कल में घूम रही होती है। ओके, सो एक छोटी सी एक्सरसाइज थी जो आप अपनी बुक में कर लेंगे। इसके आगे देखते हैं बच्चों, एक और छोटा सा नेक्स्ट स्टोरी है आपकी। ओके, एक ही चैप्टर में आपके छोटे छोटे एनिमल से रिलेटेड स्टोरीज दी हैं। तो ये आपकी सेकेंड स्टोरी है, इसे पढ़ लेते हैं। शंकर वॉज वेरी हैप्पी। सो एक बच्चे की स्टोरी है जिसका नाम है शंकर। वो बहुत खुश था। A cat had given birth to 4 kittens in the courtyard of his house.
एक बिल्ली ने बच्चे दिए थे 4, ठीक है, किटन्स मतलब बिल्ली के बच्चे, ठीक, और कोर्टयार्ड में, कोर्टयार्ड क्या होता है, आंगन में, ठीक है, किसके आंगन में, शंकर के, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश था। ही स्टार्टेड स्पेंडिंग हिज फ्री टाइम विद देम, और जैसे ही शंकर फ्री होता था पूरे दिन भर में, सो वो बिल्ली के बच्चों के साथ अपना टाइम स्पेंड करता था। वन मॉर्निंग शंकर वॉज वोकन अप बाय द कैट्स क्राई, एक दिन सुबह के टाइम पे शंकर उठ गया, ठीक है, कैसे उठा, उसने बिल्ली के रोने की आवाज़ सुनी। डू यू नो हाउ अ कैट क्राइज, क्या आपको पता है कि एक बिल्ली कैसे रोती है बच्चों, ये आप देखना, ओके। अगर आपके घर के आसपास बिल्ली होगी तो कभी कभार बिल्ली रोती है, ठीक है, इसे आप खुद देखना घर पर। आगे देखते हैं। ही रैन टूवर्ड्स द कोर्टयार्ड, तो जैसे ही बिल्ली की रोने की आवाज़ सुनता है शंकर, वो फटाफट से जाकर अपने आंगन में जाता है। ही सॉ दैट द कैट वॉज क्राइंग एंड कडलिंग इट्स 3 किटन्स, सो वो देखता है कि बिल्ली रो रही है और अपने 3 बच्चों को कडलिंग मतलब ऐसे गले लगा रही होती है, ऐसे प्यार कर रही होती है, ठीक है, 3 बच्चों को कर रही होती है। वन ऑफ द किटन्स वॉज मिसिंग, एक बिल्ली का बच्चा गायब था। शंकर ये देखता है। ही वेंट आउटसाइड एंड फाउंड मालिनी पैटिंग अ किटन, वो बाहर जाता है और देखता है कि मालिनी एक बच्चे को पैटिंग मतलब ऐसे थपकी दे रही होती है। शंकर कॉल्ड मालिनी इनटू हिज कोर्टयार्ड, शंकर मालिनी को अपने आंगन में बुलाता है। मालिनी सॉ द कैट क्राइंग, और मालिनी देखती है कि जो बिल्ली की मम्मी होती है वो बहुत रो रही होती है। अब इसके नीचे एक क्वेश्चन है बच्चों, व्हाट डू यू थिंक मालिनी वुड हैव डन, अब आपको बताना है कि मालिनी ने ऐसा क्या किया होता है कि बिल्ली रो रही होती है। स्टोरी से पता चल रहा है पढ़कर कि मालिनी एक छोटे से बच्चे को लेकर जाती है और उसके साथ खेल रही होती है, और बिल्ली अपने बच्चे को देखती है कि एक बच्चा मिसिंग है, गायब है, तो वो रोने लगती है। आगे देखते हैं। ये आपकी 3rd स्टोरी है, ठीक है, 3rd पार्ट है स्टोरी का। भोली इज मीनूज काउ, भोली जो है एक काउ है, किसकी काउ है, मीनू की। मीनू टेक्स भोली टू द फील्ड टू ग्रेज डेली, मीनू जो है वो अपनी काउ को रोज फील्ड में, ठीक है, लेकर जाती है घास चराने के लिए। वन डे अ स्पीडी स्कूटर हिट भोली एंड हर्ट हर लेग, एक दिन भोली को एक स्कूटर वाला तेजी से ले जा रहा होता है, स्कूटर, ठीक है, स्पीडिंग मतलब बहुत स्पीड से जा रहा होता है, और वो भोली को टक्कर मार देता है और भोली के लेग में चोट लग जाती है। देखो आपको पिक्चर में दिख रहा होगा कि भोली के पैर से खून भी निकल रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं। द वुंड वॉज ब्लीडिंग हैविली, और जो चोट लगी होती है उसमें से बहुत ज़्यादा खून निकल रहा होता है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है व्हाट विल पीपल इन मीनूज फैमिली डू, मीनू की फैमिली में फैमिली मेम्बर्स ने क्या किया होता है भोली के साथ उसके बाद जब उसको चोट लग जाती है, आप बताएंगे। ये आपका होमवर्क है, ओके। आगे देखते हैं। चंदू धोबी लुक्स आफ्टर हिज डोंकी वेरी वेल, अब आपका 4th छोटा सा एक्सरसाइज प्लस पार्ट है स्टोरी का। चंदू है जो वो अपने धोबी को का बहुत जो चंदू धोबी हैं वो अपने डोंकी का, ठीक है, उसका बहुत ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखते हैं। द डोंकी टू डज अ लॉट ऑफ हिज वर्क, तो जो डोंकी है वो भी चंदू धोबी का बहुत सारा काम करता है। लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट व्हाट आर द थिंग्स दैट चंदू डज फॉर हिज डोंकी। अब नीचे आपको कुछ पिक्चर्स दी हैं, इनमें आपको देख के पता लगाना है कि चंदू अपने डोंकी के लिए क्या क्या करते हैं, ठीक है, कि उसको क्या क्या देते हैं या उसकी देखभाल कैसे करते हैं। ये आपको 4 पिक्चर्स दी हैं, इसमें दिखते हैं हम। बच्चों देखो, फर्स्ट पिक्चर में आपको दिख रहा है कि चंदू धोबी जो हैं वो अपनी डोंकी के साथ क्या कर रहे हैं, उसको नहला रहे हैं, ठीक। सेकंड पार्ट में देखो आप क्या कर रहे हैं, उसको घास खिला रहे हैं, ग्रास खिला रहे हैं। थर्ड पार्ट में देखते हैं कि क्या कर रहे हैं, घास खिलाने के बाद वो उसको पानी पिला रहे हैं, देखो, है ना। और 4th पार्ट में देखो, 4th पिक्चर में आपको क्या दिख रहा है कि उन्होंने अपने घोड़े जो डोंकी है खच्चर है उसको फूलों की माला पहना रखी है और सर पे भी फूल रख रहे हैं, ठीक है। इस तरीके के से जो चंदू धोबी हैं वो अपने डोंकी का ध्यान रखते थे, तो डोंकी भी उसके बदले में उनका बहुत सारा काम करता था। आगे देखते हैं। इसके बाद आपकी कुछ एक्सरसाइज दी हैं बच्चों जो हम नोटबुक में करेंगे, और ये एक छोटा सा पार्ट दिया है बर्ड बाथ जिसे कहते हैं। इसमें बोला गया है कि आप अपने घर के बाहर
अगर एक पेड़ है तो उस पर, या अपने घर में कोई कील है उस पर आपको ऐसे एक छोटा सा पॉट लेना है, ठीक है, और एक रस्सी से उसे इस तरीके से बांध देना है जैसे आपको पिक्चर में दिख रहा है, और इसमें आपको पानी भर कर रखना है। ठीक है, क्यों रखना है? ताकि जो भी बर्ड्स होती हैं उनको जब उन्हें प्यास लगे तो उसमें जो पानी है उसे पी सके। सो ये छोटी सी एक्टिविटी है जो आप अपने घरों में कर सकते हैं। ओके बच्चों, आगे भी आपकी छोटी एक्सरसाइज है। उसके बाद ये थोड़ा मैचेड दिया है बच्चों जो हम बुक में कर सकते हैं, इसको हम अभी कर लेते हैं, बाकी एक्सरसाइजेस हम नोटबुक में करेंगे। ओके, सो हु ईट्स व्हाट, ये क्वेश्चन है, हु ईट्स व्हाट, कौन क्या खाता है। मैच बाय ड्राइंग लाइन्स ऑफ डिफरेंट कलर्स, आपको अलग अलग डिफरेंट कलर्स की इसमें लाइन से मैचिंग करनी है। ठीक है, जैसे आपकी फर्स्ट एक हो रखी है ग्रास, गोट ग्रास खाती है, गोट चपाती खाती है, गोट चपाती फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी खाती है। ठीक है, सो इसी तरीके से हमें और भी करना है। जैसे यहाँ पे दिया है स्पैरो चपाती खाती है, और स्पैरो चपाती फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी खाती है। और क्या है हमारे पास? स्नेक, स्नेक किसे खाता है? स्पैरो को खाता है, लिजर्ड को खाता है, छिपकली को, और रैट को खाता है। ठीक, उसके बाद हमारी लिजर्ड हमारी किस किस को खाती है? एंट को खाती है, चींटियों को, मॉस्किटोज को खाती है। ओके, सो इन दोनों चीज़ों को खाती है। अब हमारे पास यहाँ पे रैट है, रैट क्या खाता है? चपाती खाता है, रोटी खाता है। ठीक, और ह्यूमन बीइंग है, ह्यूमन बीइंग क्या खाते हैं? चपाती भी खाते हैं, फ्रूट्स भी खाते हैं, और वेजिटेबल्स भी खाते हैं। सो इस तरीके से यह हमने मैचिंग कर ली। आप लोग भी इसे अच्छे से अपनी बुक में कर लेंगे। ओके, आगे देखते हैं। एक छोटा सा लास्ट पार्ट है बच्चों, इसको पढ़ लेते हैं। वी डू नॉट गेट गो, ये पढ़ रही हूँ मैं, इसे देख लीजिए। वी डू नॉट गो नियर सम एनिमल्स फॉर द फियर दैट दे मे बाइट अस, हार्म अस और ईट अस अप। सो यहाँ पे लिखा गया है बच्चों कि हम कुछ एनिमल्स के पास नहीं जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें डर होता है कि कहीं वो हमें बाइट अस मतलब काट ना दे, हार्म अस मतलब नुकसान ना पहुँचाएं, या ईट अस अप मतलब कहीं हमें खा ना जाएं। ठीक है, यू हैव सीन दैट देयर आर सम एनिमल्स होम वी कैन टच। सो आपने ये भी देखा होगा कि कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जिन्हें हम टच कर सकते हैं, छू सकते हैं। दीज ऑफन लिव इन आवर हाउसेस और अराउंड अस। सो जिन एनिमल्स को हम छू सकते हैं वो हमारे घरों के अंदर भी रहते हैं या हमारे घरों के आसपास भी रहते हैं। ऑफ दीज अ फ्यू एनिमल्स हेल्प अस इन मैनी वेज। अब इन्हीं एनिमल्स में से कुछ एनिमल हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। ठीक है, जैसे डॉग हो गया, वो हमारे घर को गार्ड करता है। ठीक है, और हॉर्स हो गए, ठीक है, काऊ हो गई, काऊ हमें दूध भी देती है। ठीक है, और हम उसे उसके बदले में खाना देते हैं, आप खाना देते हो काऊ को। हॉर्स होते हैं, ठीक है, हॉर्स आपके वैसे काम करते हैं बाहर के। डोंकी होते हैं। तो कुछ एनिमल्स होते हैं जिन्हें हम टच कर सकते हैं और वो हमें हार्म नहीं करते। ठीक है, कभी कभार करते हैं जब हम उन्हें तकलीफ़ पहुंचाते हैं। ठीक है बच्चों, सो ये छोटा सा पार्ट था। इसके बाद आपकी एक छोटी सी स्टोरी है, पिक्चर बेस्ड स्टोरी है, इसको मैं रीड आउट करूँगी, आप भी करना। देखते हैं, द क्वींस गार्डन। सो ये क्वीन का गार्डन है। ठीक, इसको पढ़ते हैं। रीड दिस पिक्चर एंड डिस्कस इन द क्लास। सो क्लास तो है नहीं, वीडियो, इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इसे एक्सप्लेन करूँगी। देखते हैं। द गार्डनर हैज़ ब्रॉट मैंगोज फ्रॉम द क्वींस गार्डन। सो एक गार्डनर होते हैं, ठीक है, तो वो क्वीन के गार्डन से मैंगोज लेके आते हैं। सो क्वीन क्या कहती है? सो मैनी मैंगोज, गुड। तो क्वीन कहती है इतने सारे मैंगोज, गुड। उसके बाद माली क्या कहते हैं, देखते हैं। योर मैजेस्टी, देयर वुड हैव बीन डबल द अमाउंट इफ द बर्ड्स हैव नॉट ईटन देम। सो जो माली होते हैं, देखो बच्चों पिक्चर में ये है माली। सो ये कहते हैं कि क्वीन को कि रानी साहिबा, मैंगोज इसके डबल होते, दुगना होते अगर इन्हें बर्ड्स ना खाती तो। ठीक है, उसके बाद क्या बोलती हैं क्वीन, देखते हैं। व्हाट डिड यू से, तुम क्या कह रहे हो? द बर्ड्स हैव ईटन द मैंगोज, चिड़ियाओं ने मैंगोज खा लिए। वाई डिड यू अलाउ द बर्ड्स इन द गार्डन। सो क्वीन कहती हैं तुमने बर्ड्स को गार्डन में घुसने क्यों दिया। उसके बाद देखते हैं गार्डनर क्या कहते हैं। प्लीज़ फॉरगिव मी। तो गार्डनर कहते हैं, माली कहते हैं कि मुझे माफ़ कर दीजिए। आई विल नॉट लेट एनी बर्ड कम इन टू द गार्डन। मैं किसी भी बर्ड को गार्डन में नहीं घुसने दूंगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ईयर, अगले साल क्या होता है देखते हैं।
फ्यूअर मैंगोज देन लास्ट ईयर। तो रानी साहिबा कहती हैं पिछले साल से भी कम मैंगोज लाए हो। वाई डिड यू नॉट स्टॉप द बर्ड्स फ्रॉम एंटरिंग द गार्डन। सो रानी साहिबा को गुस्सा आता है, वो कहती हैं तुम बर्ड्स को गार्डन में आने से क्यों नहीं रोक रहे हो। वो बहुत गुस्से में कहती हैं। तो माली क्या कहते हैं, देखते हैं। आई स्टॉप्ड देम योर मैजेस्टी। माली कहती है मैंने उन्हें रोका था महारानी। आई डिड नॉट लेट अ सिंगल बर्ड एंटर। तो वो कहता है कि मैंने एक भी बर्ड को गार्डन में घुसने नहीं दिया। बट दिस ईयर द इंसेक्ट्स हैव ईटन द मैंगोज। और ये कहते हैं माली कि इस बार आधे से ज़्यादा मैंगोज इंसेक्ट्स, कीड़ों ने खा लिए। ठीक है, आगे क्या होता है, इफ़ देयर हैड बीन बर्ड्स देन दे वुड हैव ईटन द इंसेक्ट्स, वी वुड नॉट हैव लॉस्ट सो मैनी मैंगोज। तो लास्ट में ये होता है कंक्लूजन कि अगर गार्डन में बर्ड्स आती तो वो इन कीड़ों को खा जाती। ठीक है, और हमारे पास ज़्यादा मैंगोज होते, इतने कम मैंगोज नहीं, थोड़े ज़्यादा मैंगोज होते। सो ये आपकी छोटी सी पिक्चर बेस्ड स्टोरी थी जिसको मैंने रीड आउट कर लिया है। आप भी कर लेंगे बच्चों, और इस पूरे चैप्टर को आप अपने आप से भी रीड आउट करेंगे। जितनी एक्सरसाइजेस मैंने अभी करवाई हैं इस वीडियो में, आप वो अपनी बुक में कर लेंगे और रिटन वर्क हम नोटबुक में कर लेंगे। थैंक यू।